भारतीय मौसम भवन देश जुरे और पूर्वाभाष जारी करे एक नजरे जिन्हे अगर हम आज के सिनॉप्टिक सिस्टम्स की बात करें तो आज एक वेल मार्क लो प्रेशर एरिया यानी गहन दबाव का क्षेत्र हमारा गल्फ ऑफ मन्नार और उसके आसपास के एरिया के ऊपर स्थित है इसके अगले 12 घंटे के दौरान वीक होने की संभावनाएं हैं और इसकी जो मूवमेंट है वो वेस्ट नॉर्थ वेस्टवर्ड रहेगी अभी फिलहाल एक पश्चिमी विक्षोभ हमारा नॉर्थ पाकिस्तान के ऊपर स्थित है और अभी ये फिलहाल 73 थ्री डिग्री स्ट और थर्टी डिग्री नॉर्थ के आसपास स्थित है एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमारी साउथ आसाम और उसके आसपास के इलाकों पे लोअर ट्रोपोस्फेरिक लेवल्स में स्थित है नॉर्थ वेस्ट इंडिया के ऊपर अभी भी 150 सौ नोट की रफ्तार से जेट स्ट्रीम्स चल रही हैं इन सभी सिस्टम्स के प्रभाव में अगर हम आज के मुख्य बिंदु की बात करें तो तमिलनाडु और केरला के ऊपर आज अत्यंत भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं साथ ही जो हमारा नॉर्थ वेस्ट इंडिया है और उससे सटा हुआ सेंट्रल इंडिया है उस पर अगले तीन से चार दिनों के दौरान शीतलहर जारी रहने की संभावनाएं हैं अगर हम अब तापमान के अगले पाँच दिनों के पूर्वानुमान की बात करें तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया के ऊपर कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं है अगर हम ईस्ट इंडिया की बात करें तो ईस्ट इंडिया में अगले दो दिन के दौरान दो, दो से तीन डिग्री तक मिनिमम टेम्परेचर गिर सकता है और उसके बाद उसमें कोई और ज़्यादा चेंज होने की संभावनाएँ नहीं है अगर हम वेस्ट इंडिया की बात करें तो वेस्ट इंडिया में अगले पाँच दिनों के दौरान दो से तीन डिग्री टेम्परेचर बढ़ने की संभावनाएं हैं इसमें गुजरात स्टेट नहीं है मतलब गुजरात स्टेट में जो टेम्परेचर रहेगा वो एन में यानी उसमें ज़्यादा कोई परिवर्तन नहीं रहेगा अगर हम डे वाइज वार्निंग्स की बात करें तो 12 दिसंबर की अगर हम बात करें तो 12 दिसंबर को जैसे कि आप अपने सामने इस वार्निंग मैप में देख सकते हैं कि समूचे नॉर्थ वेस्ट इंडिया सेंट्रल इंडिया और ईस्ट इंडिया में शीतलहर यानी कोल्ड वेव की वार्निंग्स जारी की गई हैं। साथ ही उत्तर प्रदेश में आज ग्राउंड फ्रोस्ट की भी वार्निंग जारी की गई है अगर हम बारिश की बात करें तो केरला और तमिलनाडु में आज अत्यंत भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं इसलिए रेड कलर वार्निंग के लिए इशू की गई है साथ ही आंध्र प्रदेश और एसआई के में आज भारी वर्षा की चेतावनियां दी गई हैं 13 दिसंबर को शीत लहर का प्रभाव इन्हीं इलाकों में बना रहेगा यानी पूरे नॉर्थ वेस्ट इंडिया सेंट्रल इंडिया और ईस्ट इंडिया पे शीत लहर की वार्निंग जारी रहेगी उत्तर प्रदेश के लिए ग्राउंड फ्लोस्ट की वार्निंग जारी रहेगी और हिमालयी प्रदेशों में जो जम्मू कश्मीर है वहां पे कोल्ड वेव की वार्निंग जारी रहेगी अगर हम भारी वर्षा की बात करें तो केरला के ऊपर तेरह दिसंबर को अत्यंत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है लक्षद्वीप अंडमान निकोबार और तमिलनाडु के लिए भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया है अगर हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में असम बारह और तेरा दिसंबर को घना तो तराई का समूचा और सेंट्रल इंडिया में से मध्य प्रदेश और हिमालय प्रदेशों में से जम्मू कश्मीर वहां पे कोल्ड वेव की वार्निंग्स जारी रहेंगी और पूर्वोत्तर भारत में असम मेघालय और एनएमएमटी में चौदह और पंद्रह दिसंबर को डेंस फोगी यानी घने कोहरे की चेता जारी रहेंगी अंडमान निकोबार में भी 14 और 15 दिसंबर को भारी वर्षा की चेतावनियां जारी रहेंगी 12 से 14 दिसंबर के लिए यानी अगले तीन दिनों के लिए मध्य प्रदेश पे कोल्ड डे की भी वार्निंग जारी की गई है अगर हम 15 दिसंबर के लिए जो हमारा कोल्ड वेव है उसकी चेतावनी की बात करें तो वो पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश और जम्मू कश्मीर में कोल्ड वेव की वार्निंग जारी रहेगी 16 दिसंबर में जम्मू कश्मीर और मध्य प्रदेश में कोल्ड वेव की वार्निंग जारी है और जो हमारा नॉर्थ ईस्ट है वहाँ पे असम मेघालय और एन में फोक की वार्निंग जारी रहेगी तमिलनाडु में भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं सत्रह दिसंबर को तमिलनाडु केरला एस के और आंध्र प्रदेश में भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं और अठारह दिसंबर को भी आंध्र प्रदेश तमिलनाडु और केरला में भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं